दर्द होता है? जी नहीं। कहीं दर्द नहीं ना है? पहले कहीं दर्द होता था पेट में? पेट में कहीं दर्द? हम्म, ठीक है। रिलैक्स रखेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, गहरे सांस रखेंगे, बिल्कुल ढीला, रिलैक्स। ठीक है। गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, फिर से गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, एक बार और, ढीला छोड़ दो। हाँ, रिलैक्स रखना। हाँ। हम्म, बिल्कुल भी।